दोस्तों ये फोटोनिक्स कंपनी की बाहर है जो कि चार्जिंग नहीं हो रही है, तो इसलिए हम इसको ओपन करेंगे। सबसे पहले इसको ओपन करेंगे तो ये सॉकेट यहाँ का डैमेज है और ये फोटोनिक्स कंपनी की बाहर है। तो दोस्तों ये ओपन कहाँ से होगी? यहाँ से पूरी फिटिंग आपको दिख रही है। यहाँ से भी ओपन नहीं होता है, यहाँ से भी नहीं होता है, यहाँ से भी नहीं होता है। तो दोस्तों ये किस तरीके से ओपन होता है? तो यहाँ पे आपको एक पट्टी दे के रखी है। सबसे पहले हम इसको निकाल लेंगे तो ये पट्टी यहाँ से निकल जाएगी इजीली। उसके बाद दोस्तों आपको ये दिख रहा है, ये सामने की पट्टी, ये हमको निकाल लेना है। तो हम इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं, तो हम स्क्रू खोल लेना है। तो हम यहाँ पे स्क्रू खोल लेते हैं। तो ये आपके सामने स्क्रू खोल लेता हूँ मैं। एक स्क्रू खुल गया, अब दूसरा भी स्क्रू मैं खोल लेता हूँ। तो दोस्तों ये दोनों स्क्रू खोल लिया। अब इसको ऊपर से इस तरीके से हमने उठा लिया है। उठाने के बाद दोस्तों हम इसको ये दोनों स्क्रू ये निकाल लिए। उसके बाद दोस्तों ये पत्ता लगा हुआ है, पत्ते का कनेक्टर हम यहाँ से निकाल लेते, तो इससे पत्ता भी निकल चुका है। उसको हम साइड में रख देते। साइड में रखने के बाद दो स्क्रू और लगे हुए, ये और ये आपको दिख रहा है। इन दोनों को भी हमको खोल लेना है। तो हम दोनों को भी खोल लेते हैं। ये यहाँ से खुलेगा, तो ये दोनों स्क्रू हम खोल लेते हैं इस तरीके से। ये खोल लिया और दूसरा भी हमको इसी तरीके से खोल लेना है। तो दूसरा भी हम खोल लेते हैं। तो दूसरा भी हमने खोल लिया है, ये साइड में रख दिया। अब दोस्तों इसको हमको निकाल लेना है। अब इसको निकाल लेते हैं, ये इजीली निकल जाएगा। अब ये इस तरीके से ये आसानी से निकल जाएगा। ये दोस्तों ये देख लीजिए, आराम से हमने पीछे भी निकाल लिया है, मतलब ये निकाल लिया है सामने का। यहाँ को हमको पोर्ट लगाना, तो इसमें आपको ये देके रखी हुई ये केबल है ना, तो हम इसमें मार्क कर लेते हैं ताकि दोस्तों हमें लगाने में आसानी होगी। तो ये हमने एक मार्क कर लिया, उसके बाद दूसरा मार्क कर लेते हैं, ये दूसरा मार्क कर लिया और ये तीसरा मार्क कर लेते हैं, है ना। तीनों मार्क कर लिए दोस्तों। हम इनको आसानी से निकाल लेते हैं और फिर हमको निकालने में लगाने भी आसानी हुई। तो इसलिए हमने निकाल लिए। दो तो स्पीकर के और एक ये चार्जिंग का है, तो इसको भी हम फिलहाल में निकाल लेते हैं। ये निकाल लिए। उसके बाद इसमें भी दो स्क्रू लगे हुए हैं, ये भी हमको निकाल लेना। तो हम इसको भी टूल की सहायता से निकाल लेते हैं। एक ये स्क्रू रहा और दूसरा स्क्रू ये यहाँ पर लगा हुआ है, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो ये दोनों स्क्रू निकाल लिए हैं। स्क्रू निकालने के बाद दोस्तों ये यहाँ पे हटा हुआ था, तो ये निकाल लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भी दो स्क्रू लगे हुए, एक ये लगा हुआ और एक ये लगा हुआ है, तो दोनों हमको इनको भी निकाल लेना है। एक ये हैगा ये स्क्रू और दूसरा इस साइड है, तो हम दोनों स्क्रू इनके खोल लेते हैं। ये खोल लिया हमने और ये दूसरा भी हम इसको खोल लेते हैं। तो दूसरा स्क्रू भी हम यहाँ से खोल लेते हैं इसके। ये दूसरा स्क्रू भी हमने खोल लिया है। अब दोस्तों इसकी जो प्लेट है ये हमको निकाल लेना है। तो प्लेट निकालने के लिए भी दोस्तों हमको लगता है ये भी खोलना पड़ेगा, क्योंकि प्लेट इसमें ही अट रही है शायद से, यहाँ तक है। तो हालांकि एक बार हम इसको निकाल के देख लेते हैं, अगर निकल जाए तो। नहीं तो दोस्तों हमको पेट भी वो पीछे साइड के भी निकालनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये मेरे ख्याल से निकल जाएगा। एक स्क्रू और दिक्कत दे रहा है ये वाला, तो हम इसको भी खोल लेते हैं। तो हमने हल्का सा खोल लिया है। तो दोस्तों ये निकल चुकी है प्लेट आसानी से। ये आपके सामने प्लेट निकल चुकी है और यहाँ पे हमको लगाना है चार्जिंग सॉकेट। इसकी पूरी ट्रैक टूट चुकी है, देखिए आपको दिख रहा है सामने, ये ट्रैक टूट चुकी है। अब यहाँ पे हमको सॉकेट लगाना है। फिर सॉकेट लगाने के बाद फिर हम इसको
वापस इसको पैक करके और फिर इसको चार्ज करके देखेंगे। तो ये रही प्लेट और ये रहा चार्जिंग सॉकेट। अब हमको इसमें सॉकेट जो है लगा लेना है, तो हम सॉकेट इसमें यहाँ पे लगा लेते हैं सॉकेट। उठाने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से हम इसको लगा लेते हैं। यहाँ लगाने के बाद दोस्तों हम चार्जिंग केबल अटैच कर देते हैं। चार्जिंग केबल अटैच करने के बाद दोस्तों हम देखते हैं चार्ज हो रहा है या नहीं। तो दोस्तों हमने वापस से सोल्डिंग की है और वापस से हमने बैटरी लगाई है। बैटरी लगाने के बाद दोस्तों हम वापस से केबल लगा लेते हैं। तो केबल हमने लगा लिए दोस्तों, ये चार्ज होने लगा है। देख लीजिए आपके सामने लाइट जलने लगी है, जो स्पीकर चार्ज होने लगा प्रॉपर तरीके से। देख लीजिए रेड लाइट जलने लगी। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक करना और नए हो तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।